Hello everyone, the topic of this session is Riemann theorem and factor theorem. Okay, if I have a polynomial like this, px is equal to x square minus 3x plus 7, and I want to divide this polynomial by another polynomial, that is gx, x minus 3, then with the help of this theorem, we can find the remainder, not the quotient, we can only find the remainder. And we all know that according to division algorithm, dividend is equal to divisor into quotient plus remainder. Remainder ये होता है, सब होता है. अगर मैंने 7 से 29 को डिवाइड किया तो 7 फोर जो 28, then 1 is the remainder, 4 is quotient, 7 is divisor, and this 29 is dividend. And we can write like this, 29 is equal to 7 into 4 plus 1. Okay, this is our division algorithm and you have learned in very early classes. In class 10th, this division algorithm is called the Euclid division lemma. Okay, so by this theorem, by remainder theorem, we can only find the remainder, not the quotient. And what is the answer? This is our dividend, जिसको मैं divide करना है, and this is our divisor, जिससे divide हो रहा है. Okay, so put divisor equal to 0. That is put gx equal to 0. So this implies x minus 3 is equal to 0. This implies x is equal to 3. Okay. Now according to RT. What is RT? Remainder theorem. The remainder will be equal to P3. Okay. P3. That is, जहां जहां एक्स लिखा वहां पर हमें क्या लिखना है, 3 लिखना है. तो यहां पे हमारा पी क्या है, एक्स स्क्वायर माइनस 3x प्लस 7, और जहां जहां एक्स वहां में क्या लिखना है, 3 लिखना. ओके, तो वी विल हैव 3 स्क्वायर इज 9, 3 इज 9 प्लस 7 इज इक्वल टू 0 प्लस 7 इज इक्वल टू 7. तो दिस इज द रिमाइंडर. So when we divide x square minus 3x plus 7 by x minus 3, the remainder will be 7. So with the help of the remainder theorem, we can only find the remainder, and this is a simple method to apply the remainder theorem. Okay. Now we will do the exercise 2.3 and we will start from the question number 1. In question number 1, it is written that find the remainder when x cube plus 3x square plus 3x plus 1 is divided by. So that is, here px is, px means dividend. Dividend is x cube plus 3x square plus 3x plus 1. And now in part number 1, gx, that is divisor, is x plus 1. And we want to find out the remainder when px is divided by gx. And method is very simple and straightforward. Put gx is equal to 0. This implies x plus 1 is equal to 0. This implies x is equal to minus 1. Okay. Now according to remainder theorem, remainder is equal to p minus 1. That is, जहां जहां x लिखा है वहां पे मुझे minus 1 लिखना है. So x cube plus 3 into x square plus 3 into x plus 1. Okay, now put minus 1. Minus 1, minus 1, minus 1. Okay, is equal to. Minus ka cube kya hoga? Minus hoga, 1 ka cube 1. Minus into minus into minus, minus. Then plus 3. Minus square kya hoga? Plus. 1 ka square, 1. Plus into minus, minus. 3 1 ja 3, plus 1. Then minus 1,
प्लस थ्री माइनस थ्री प्लस वन, ओके ये कैंसिल हो जाएगी प्लस थ्री से माइनस थ्री और माइनस वन से प्लस वन एंड रिमाइंडर विल बी जीरो। और आपको पता ही होगा इफ वी डिवाइड एनी नंबर बाय अदर नंबर एंड रिमाइंडर इज जीरो देन फर्स्ट नंबर इज फैक्टर ऑफ अदर नंबर, दैट इज अगर मैं 24 को 4 से डिवाइड करूं और रिमाइंडर तब आता है जीरो तो आई से 4 इज फैक्टर ऑफ 24। और अगर मैं 5 से 24 को डिवाइड करूं तो 5 4 जा 20 एंड रिमाइंडर 4 आता है विच इज नॉट इक्वल टू जीरो, हेंस 5 इज नॉट फैक्टर ऑफ 24। तो हियर वी कैन कंक्लूड दैट x प्लस 1 इज अ फैक्टर ऑफ यस, ओके वी नो दैट जब किसी नंबर को दूसरे से डिवाइड करते हैं और रिमाइंडर जीरो आता है तो फर्स्ट नंबर इज फैक्टर ऑफ अदर नंबर। तो दिस इज कॉल्ड द फैक्टर थ्योरम, इसको हम अभी आगे पढ़ेंगे। नाउ इन पार्ट नंबर 2 जेएक्स इज गिवन, कुछ भी आपको कुछ चेंज नहीं करना, बस जेएक्स की वैल्यू चेंज करनी है आपको, ओके। नाउ पार्ट नंबर 2 जेएक्स इज गिवन एक्स माइनस 1/2 मैथड सेम रहेगा, पुट जे इक्वल टू जीरो दिस इंप्लाइज एक्स माइनस 1/2 इज इक्वल टू जीरो दिस इंप्लाइज एक्स इक्वल टू 1/2 क्योंकि अगर आएगा तो ये प्लस हो जाएगा। नाउ अकॉर्डिंग टू रिमाइंडर थ्योरम आर इज इक्वल टू पी, अब एक्स की जगह लिखना है मुझे 1/2 लिखना है तो एक्स क्यूब प्लस 3 एक्स स्क्वायर प्लस 3 × x प्लस 1। अब जहां x है वहां मुझे लिखना है 1/2, 1/2, 1/2, 1/2, ओके। नाउ 1 क्यूब इज 1 एंड 2 क्यूब इज 8 प्लस 3 स्क्वायर ऑफ 1 इज 1 स्क्वायर ऑफ 2 इज 4 प्लस ये मल्टीप्लाई होगा तो वी विल हैव 3/2 प्लस 1 इज इक्वल टू 1/8 प्लस 3/4 प्लस 3/2 प्लस 1 एंड एलसीएम विल बी 8, ओके। तो ये ऊपर नीचे 1 से मल्टीप्लाई होगा, ये ऊपर नीचे 2 से, ये ऊपर नीचे 4 से और ये ऊपर नीचे मल्टीप्लाई होगा किससे 8 से। तो वी विल हैव 1 × 1 3 × 2 = 6 3 × 4 = 12 और 1 × 8 एंड आर आंसर विल बी 27/8, ओके। नाउ इन पार्ट नंबर 3 द जीएक्स इज दैट इज डिवाइजर इज ओनली एक्स, ओके। तो वी विल हैव पुट जीएक्स इज इक्वल टू 0 दिस इंप्लाइज एक्स इज इक्वल टू 0 सो अकॉर्डिंग टू रिमाइंडर थ्योरम आर विल बी पी 0। तो जहां जहां एक्स लिखा है वहां पे हमें क्या लिखना है 0 लिखना है। तो 0 क्यूब प्लस 3 × 0² प्लस 3 × 0 प्लस 1 0 क्यूब 0 3 × 0 = 0 प्लस 3 × 0 = 0 प्लस 1 इज इक्वल टू 8 तो दिस इज आवर रिमाइंडर। तो व्हेन वी डिवाइड एक्स क्यूब प्लस 3x² प्लस 3x प्लस 1 बाय एक्स द रिमाइंडर इज 1। अब आपने 8 क्लास में कैसे डिवाइड किया था अगर याद करो कैसे किया था हमने एक्स क्यूब प्लस 3x² प्लस 3x प्लस 1/3 करते जाए फिर आप लिखते इक्वल टू एक्स क्यूब अपॉन सॉरी 3 एक्स प्लस 3x² अपॉन एक्स प्लस 3x अपॉन एक्स प्लस 1/x तो यहां बचा आपका x² प्लस 3x प्लस 3 प्लस 1/x तो दिस इज आवर कोशेंट एंड दिस 1 इज रिमाइंडर, ओके। तो यहां पे रिमाइंडर ऐसे क्या आ गया 1 आ गया। पार्ट नंबर 4 में इसका तो वहां पे लिखा है एक्स प्लस पाई जीएक्स इज गिवन एक्स प्लस पाई इन पार्ट नंबर 4 मेथड सेम रहेगा भले आपको कुछ भी मिलो मेथड बहुत सिंपल है पुट डिवाइजर इक्वल टू 0 देन फाइंड द वैल्यू ऑफ एक्स और वाई तो पुट जीएक्स इक्वल टू 0 दिस इंप्लाइज एक्स प्लस पाई इज इक्वल टू 0 दिस इंप्लाइज एक्स इज इक्वल टू -π हेंस अकॉर्डिंग टू
रिमाइंडर थ्योरम, रिमाइंडर इज इक्वल टू पी माइनस पाई, तो जहां जहां पाई लिखा है एक्स लिखा है वहां पर मुझे माइनस पाई लिखना है ओके। तो माइनस पाई होल क्यूब प्लस थ्री इंटू माइनस पाई होल स्क्वायर प्लस थ्री इंटू माइनस पाई प्लस वन। माइनस का क्यूब कितना होता है माइनस, और पाई का क्यूब पाई क्यूब, प्लस माइनस का स्क्वायर प्लस, और पाई का स्क्वायर पाई स्क्वायर, प्लस इंटू माइनस माइनस थ्री पाई प्लस वन इजिकल टू माइनस पाई क्यूब प्लस इंटू प्लस प्लस थ्री पाई स्क्वायर माइनस थ्री पाई प्लस वन। ये हमारा आंसर है। We don't need to put the value of pi, that is 22 by 7, because 22 by 7 is not the value of pi unless given. We all know that pi is a irrational number. Okay? Now come to the question number 2. Question number 2. Here we can find the remainder when x cube minus ax square. x cube minus ax square plus 6x minus a is divided by x minus a. So this is our dividend, that is px. Dividend is normally represented by a polynomial px and divisor is normally represented by gx unless given otherwise. Okay, now what is the method? Put gx is equal to 0. ओके यही है ना मेथड। हेंस एक्स माइनस ए इज इक्वल टू जीरो, दिस इंप्लाइज एक्स इक्वल टू इधर आया तो क्या हो गया ए। हेंस अकॉर्डिंग टू रिमाइंडर थ्योरम, रिमाइंडर इज इक्वल टू क्या होगा पी ए। ओके नाउ जहां जहां एक्स वहां में क्या लिखना है, ए लिखना है। तो एक्स क्यूब माइनस ए इंटू एक्स स्क्वायर प्लस सिक्स इंटू एक्स माइनस ए। अब जहां है x वहां पर हमें क्या लिखना है, a लिखना है। तो a a a, नाउ a क्यूब माइनस a इंटू ए स्क्वायर होगा तो क्या होगा a क्यूब प्लस सिक्स से माइनस a, a क्यूब से a क्यूब कैंसिल, सिक्स से माइनस a इज फाइव है। ओके मेथड बिल्कुल सीधा है और आपको उसको सीधा ही रखना है। दिस इज क्वेश्चन नंबर टू। नाउ कम टू द क्वेश्चन नंबर थ्री। क्वेश्चन नंबर थ्री लिखा है चेक वेदर सेवन प्लस थ्री एक्स, सेवन प्लस थ्री एक्स इज ए फैक्टर ऑफ थ्री एक्स क्यू प्लस सेवन एक्स। तो दिस मीन दिस इज द डिवाइडर दैट इज जी एक्स एंड दिस इज द डिविडेंड दैट इज px, and what is the method? Put gx equal to 0. Put gx is equal to 0. This implies 3x plus 7 is equal to 0. This implies 3x is equal to, either aega to minus. This implies x is equal to minus 7 upon 3. Now, according to remainder theorem, remainder is equal to kya hoga? P minus 7 by 3 is equal to, जहां जहां आपके एक्स है वहां पर मुझे माइनस सेवन बाई थ्री लिखना है ओके। तो थ्री इंटू माइनस सेवन अपॉन थ्री होल क्यूब प्लस सेवन इंटू माइनस सेवन अपॉन थ्री। अब आप देखें तो ये नंबर भी नेगेटिव है और ये नंबर भी, दोनों नंबर नेगेटिव है। क्यों? बिकॉज नेगेटिव का क्यूब क्या होता है, नेगेटिव होता है। और जब दो नेगेटिव नंबर एड होंगे तो किसी भी हालत में हमें जीरो नहीं मिलेगा। सो आर रिमाइंडर कैन नॉट बी इक्वल टू जीरो। और फैक्टर होने की जरूरी क्या है, रिमाइंडर क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। दैट्स व्हाई जीएक्स इज नॉट अ फैक्टर ऑफ पीएक्स। क्यों नहीं फैक्टर? बिकॉज रिमाइंडर जीरो नहीं आ रहा है। जब रिमाइंडर जीरो आता है तब नंबर फैक्टर होता है। अगर आपको बोले वेदर इज सिक्स इज फैक्टर ऑफ 25, तो आप क्या करोगे, 25 को 6 से डिवाइड करोगे, 6 4 जो 24, रिमाइंडर इज 1, बिकॉज रिमाइंडर इज नॉट 0, हेंस 6 इज नॉट ए फैक्टर ऑफ 25। ऐसे सीखा था ना बचपन में,
तो अगर हमें फैक्टर चाहिए तो रिमाइंडर शुड बी इक्वल टू जीरो. ओके, नाउ वी विल डू सम एचओटी. क्वेश्चन नंबर वन एंड क्वेश्चन नंबर टू. दिस क्वेश्चन नंबर वन इज ऑफ वन मार्क एंड दिस इज ऑफ टू मार्क्स एंड दिस इज ऑफ फोर मार्क्स. ओके, नाउ क्वेश्चन नंबर वन इज फाइंड द रिमाइंडर व्हेन fx इज डिवाइडेड बाय x माइनस a. एंड आई थिंक सॉल्यूशन इज वेरी सिंपल. पुट gx इक्वल टू जीरो, hence x माइनस a इज इक्वल टू जीरो. दिस इंप्लाइज x इज इक्वल टू a, hence according to remainder theorem, remainder is equal to f a. These are our answer. And because of this, it is one mark question. Now question number 2. Find the remainder when x to the power 4 plus x cube minus 2x square plus x plus 1 is divided by x plus 1. So this is dividend. And dividend is represented by px. So px is equal to x to the power 4 plus x cube minus 2x square plus x plus 1. It is divided by x plus 1. So it is our gx. So gx equal to x plus 1. And method is very simple. Kya method hai? Put gx is equal to 0. Hence, x plus 1 is equal to 0. This implies x equal to either I to minus 1. Okay. According to remainder theorem, remainder is equal to p माइनस वन. तो जब जहां जहां x का माफे में माइनस वन लिखना है तो x टू दी पावर 4 प्लस x क्यूब माइनस 2x स्क्वायर प्लस x प्लस 1. और अक्सर जगह में क्या लिखना है यहां पर माइनस वन. तो माइनस वन माइनस वन माइनस वन माइनस वन. ओके, नाउ माइनस की पावर जब इवन होती है तो आंसर क्या आता है? प्लस आता है. तो इट इज प्लस वन. जब माइनस की पावर ऑड होती तो क्या आता है? माइनस आता है. जब माइनस पावर इवन होती तो क्या आता है? प्लस आता है. नाउ प्लस इनटू माइनस माइनस. ओके, तो हमें मिलेगा वन माइनस टू, क्योंकि टू इंटू वन वन होता है. फिर माइनस वन एंड देन प्लस वन. प्लस वन से माइनस वन कैंसिल और इससे ये कैंसिल. सो रिमाइंडर इज माइनस टू. ओके, दिस इज टू मार्क्स क्वेश्चन. Now question number 3 is important one. The polynomial 2x cube plus bx square plus 3x minus 5 and x cube plus x square minus 4x plus b leave same remainder when divided by x minus 2, then find the value of b. So सबसे पहले ये हमारा है, इसको हमने लिखा px से. तो px इज इक्वल टू 2x क्यूब प्लस bx स्क्वायर प्लस 3x माइनस 5. और एक दूसरा हमारे पास पॉलीनोमियल ये है, इसको हम लिख रहे हैं fx. तो fx इक्वल टू x क्यूब प्लस x स्क्वायर माइनस 4x प्लस b. दोनों ही केस में जो gx है वो है हमारा x माइनस 2. इधर भी gx x माइनस 2 है और इधर भी gx हमारा x माइनस 2 है. ओके, दोनों केस में रिमाइंडर निकालना है और वो रिमाइंडर जो है वापस में क्या है? इक्वल टू. ठीक है, लीव सेम रिमाइंडर. तो रिमाइंडर इन बोथ द केसेस आर इक्वल. ओके, तो क्या होगा हमारा? पुट gx इज इक्वल टू 0, दिस इंप्लाइज x माइनस 2 इज इक्वल टू 0, दिस इंप्लाइज x इज इक्वल टू 2. हेंस अकॉर्डिंग टू रिमाइंडर थ्योरम, रिमाइंडर आर वन लिख देते हैं इसको, इज इक्वल टू पी टू. ओके, इज इक्वल टू जहां जहां एक्स मामले का लिखना है टू लिखना है. तो टू एक्स क्यूब प्लस बी इंटू एक्स स्क्वायर प्लस थ्री इंटू एक्स माइनस फाइव. अब सब जगह यहां पे करके हम टू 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 एंड टू. ओके, नाउ टू का क्यूब कितना होता है? एट प्लस बी, टू स्क्वायर इज फोर प्लस सिक्स माइनस फाइव. तो हमें मिला 16 प्लस फोर बी प्लस सिक्स माइनस फाइव वन. सो वी गेट फोर बी प्लस 17. ओके, दिस इज आर वन रिमाइंडर इन द फर्स्ट केस. नाउ इन दिस क्वेश्चन हमें ऑलरेडी पता एक्स की वैल्यू क्या आएगी? टू आएगी. तो यहां के रिमाइंडर में आर टू इज इक्वल टू क्या मिलेगा? एफ टू, दैट इज एक्स क्यूब प्लस
एक्स स्क्वायर माइनस फोर एक्स प्लस बी, जहां जहां एक्स हम आगे लिखना है टू लिखना है, टू टू एंड देन टू, टू क्यूब इज एट, टू स्क्वायर इज फोर माइनस एट प्लस बी, प्लस एट से माइनस एट कैंसिल, वी विल हैव बी प्लस फोर. ओके नाउ अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन रिमाइंडर वन इज इक्वल टू रिमाइंडर टू, दिस इंप्लाइज आर वन क्या है फोर बी प्लस सेवनटीन इज इक्वल टू बी प्लस फोर, फोर भी यहां रहेगा ये भी इधर आएगा तो क्या होगा माइनस, ये फोर यही रहेगा सेवनटीन इधर जाएगा साइन चेंज होगा माइनस सेवनटीन, दिस इंप्लाइज थ्री बी इज इक्वल टू माइनस थर्टीन, दिस इंप्लाइज बी इज इक्वल टू माइनस थर्टीन अपॉन थ्री. तो क्वेश्चन इज वेरी सिंपल, इस केस में पी एक्स डिफरेंट था जी एक्स सेम था, दोनों के रिमाइंडर निकाला उनको हमने इक्वेट कर दिया, इक्वेट टू किया बिकॉज इट इज रिटर्न दे लीव द सेम रिमाइंडर, दैट इज इन बोथ केस रिमाइंडर आर इक्वल. ओके नाउ द फोर्थ क्वेश्चन इज पॉलीनोमियल पी एक्स एक्स क्यू प्लस टू एक्स स्क्वायर माइनस फाइव बी एक्स माइनस एट एंड एफ एक्स एक्स क्यू प्लस बी एक्स स्क्वायर माइनस ट्वेल्व एक्स माइनस इलेवन व्हेन डिवाइडेड बाय एक्स माइनस टू एंड एक्स माइनस थ्री रेस्पेक्टिवली लीव रिमाइंडर पी एंड क्यू. ओके इफ माइनस पी प्लस क्यू इज इक्वल टू टेन देन फाइंड द वैल्यू ऑफ बी. इन दिस क्वेश्चन देर आर टू केसेस, इन फर्स्ट केस पी एक्स इज दिस एंड दिस डिवाइडर एंड सेकेंड केस दिस इज डिविडेंड एंड दिस इज डिवाइडर, दोनों केस हमें रिमाइंडर निकालना है, वो रिमाइंडर गिवन है पी एंड क्यू, फिर इस रिलेशन में वैल्यू पुट करेंगे एंड वी विल गेट आवर आंसर. ओके तो पार्ट वन जी एक्स उसमें हमारा एक्स माइनस टू है एंड ये पी एक्स डिवाइड डिविडेंड पी एक्स है, तो पुट जी एक्स इज इक्वल टू जीरो, दिस इंप्लाइज एक्स माइनस टू इज इक्वल टू जीरो, दिस इंप्लाइज एक्स इक्वल टू टू, जब माइनस टू इधर आएगा तो साइन चेंज हो जाएगा. सो अकॉर्डिंग टू आर टी, आर टी मीन्स रिमाइंडर थ्योरम, रिमाइंडर इक्वल टू क्या होगा पी टू, तो इस क्वेश्चन जहां जहां एक्स हम आपको लेकर लिखना है टू लिखना, तो वी हैव एक्स क्यूब प्लस टू एक्स स्क्वायर माइनस फाइव बी एक्स माइनस एट, एक्स ही लेकर ब्रैकेट लगाएंगे हम, अब जहां एक्स हमारा लिखना मुझे टू तो टू टू एंड टू. ओके नाउ टू क्यूब इज एट प्लस टू टू स्क्वायर इज फोर माइनस फाइव मुझे टेन बी माइनस एट, ये प्लस एट एंड माइनस एट कैंसिल, वी विल हैव माइनस टेन बी प्लस एट एंड अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन दिस रिमाइंडर इज इक्वल टू पी. ओके तो पी की वैल्यू हमें मिल गई माइनस टेन बी प्लस एट, दिस इज पी. नाउ पार्ट टू, पार्ट टू में जी एक्स हमारा क्या है एक्स माइनस थ्री, सेम पुट जी एक्स इज इक्वल टू जीरो, दिस इंप्लाइज एक्स माइनस थ्री इज इक्वल टू जीरो, दिस इंप्लाइज एक्स इज इक्वल टू थ्री, हेंस अकॉर्डिंग टू रिमाइंडर थ्योरम रिमाइंडर इज इक्वल टू क्या होगा यहां रखने ना वैल्यू तो होगा एफ थ्री, तो इज इक्वल टू एफ थ्री क्या हमारा एक्स क्यूब प्लस बी एक्स स्क्वायर माइनस ट्वेल्व इंटू एक्स माइनस इलेवन, अब जहां जहां एक्स हम आकर लिखना है थ्री लिखना है तो थ्री थ्री थ्री. ओके नाउ रिमाइंडर इज थ्री का क्यूब कितना होता है ट्वेंटी सेवन प्लस बी थ्री का स्क्वायर नाइन माइनस ट्वेल्व थ्री का थर्टी सिक्स माइनस इलेवन दैट इज ट्वेंटी सेवन प्लस नाइन बी माइनस कितने हो रहे माइनस माइनस एड हो गए फोर्टी सेवन, दिस इज प्लस एंड दिस माइनस दोनों सेपरेट होंगे वी विल गेट नाइन बी माइनस ट्वेंटी. ओके एंड अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन इन दिस केस रिमाइंडर इज इक्वल टू क्यू. ओके सो वी विल हैव क्यू इज इक्वल टू नाइन बी माइनस ट्वेंटी. नाउ वी आर गिवन कंडीशन माइनस पी प्लस क्यू इज इक्वल टू टेन, तो वी हैव माइनस पी प्लस क्यू इज इक्वल टू टेन,
दिस इंप्लाइज माइनस, वैल्यू हमेशा ब्रैकेट में पुट होती है, तो पी की वैल्यू है माइनस टेन बी प्लस एट, माइनस टेन बी प्लस एट प्लस क्यू, क्यू की वैल्यू है नाइन बी माइनस ट्वेंटी इज इक्वल टू टेन, ब्रैकेट ओपन होगा तो माइनस इंटू माइनस प्लस टेन बी, फिर माइनस इंटू प्लस माइनस एट प्लस नाइन बी माइनस ट्वेंटी इज इक्वल टू टेन, टेन बी प्लस नाइन बी कितना होगा नाइनटीन बी, एंड दिस इज माइनस एट एंड माइनस ट्वेंटी उधर जाएगा तो क्या होगा प्लस हो जाएगा, वी विल हैव नाइनटीन बी इज इक्वल टू थर्टी एट, दिस इंप्लाइज बी इज इक्वल टू टू, ओके दैट्स ऑल फॉर दिस सेशन, इन नेक्स्ट सेशन वी विल लर्न अबाउट द फैक्टर थ्योरम, थैंक यू वेरी मच।